हाँ जी बहन भाइयों, तो कोई तिक्को शिको वाला सीन है या नहीं है? कोई पार्टियां शूटियां प्लान की हुई है कि नहीं की हुई है? अगर नहीं की हुई तो अभी कर ले। मुझे पीआर रिसीव हुआ था टैब कोल का, और मैं कभी भी आप लोगों को वो चीज रिकमेंड नहीं करती जो मैंने खुद ट्राई ना की हो। तो सबसे पहले आपकी बहन ने जुगाड़ी काम लगाकर कोयलों को चूल्हे पे रख दिया था ताकि कोयले हो जाए जल्दी से तैयार। इन्होंने क्लेम किया था कि इनके कोयले लेस स्मोक प्रोड्यूस करते हैं, और जो भी स्मोक होता है वो आपकी आईज में नहीं लगता, ना इचिंग करता है, ना किसी किस्म का कोई मसला होता है। और ये बात मेरे सामने प्रूव हो चुकी थी, क्योंकि मैं इन कोयलों के बिल्कुल मुंह पे चढ़ के बैठी हुई थी। मेरी तरफ से ये कोयले 100% रिकमेंडेड हैं, क्योंकि मैं वो वाहिद बंदी हूँ जो कभी भी बारबेक्यू के टाइम कोयलों के बिल्कुल पास नहीं लगती। आखिरी बात, इनका दराज पे ऑफ चल रहा है, तो अभी ऑर्डर करें। अल्लाह हाफिज।